दोस्तों आजकल YouTube वीडियो में एक ज़्यादा प्रॉब्लम ये चल रही दोस्तों कि मान लो कि आपने कोई भी हिंदी वीडियो जो है वो देखते हो आप, लेकिन जब भी इस पर क्लिक करते हो तो ही हिंदी भाषा नहीं आती, वो डबिंग इंग्लिश में कन्वर्ट होकर मतलब कि आपको सुनाई देता है। मतलब कि हिंदी वीडियो आप प्ले करते हो लेकिन इंग्लिश लैंग्वेज में ये वीडियो आता है, तो उसको ठीक कैसे करें? 5 सेकंड के अंदर ही वो ठीक कर सकते हो दोस्तों। आज मैं लाइव प्रूफ करके मैं आपको बताऊंगा कि इसको ठीक कैसे करें, तो वीडियो को लास्ट तक देखते रहना। तो ये वीडियो आप देख सकते हो यहाँ हिंदी में है, लेकिन इसको प्ले करूंगा तो यहाँ इंग्लिश लैंग्वेज आएगी, मतलब कि डबिंग इंग्लिश आएगी। तो मैं सबसे पहले आपको प्ले करके बताता हूँ। तो आपने देखा यहाँ इंग्लिश लैंग्वेज जो है मतलब कि हिंदी है लेकिन इंग्लिश लैंग्वेज बता रहा है। तो उसको ठीक करने के लिए सबसे पहले यहाँ सेटिंग्स पे क्लिक करिए, उसके बाद यहाँ आपको ऑडियो ट्रिक पे क्लिक करना है और उसके बाद यहाँ आपको ओरिजिनल हिंदी का ऑप्शन जो है वो चुनना है। अब यहाँ देखिए आप कुल्हाड़ी कैसे मार सकता है वो इस जजमेंट से पता चलेगा और किसके